इंग्लिश का, उसमें साउंड ऑफ चर्ड पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? साउंड ऑफ चर्ड में एक एक साउंड आप लोग को बनाना है, एक एक वर्ड है ना। आधा वर्ड में लिखती हूँ, आधा। चलिए कम बैठ और बनाइए। आप एक बनाई है, उसको बनाइए, फिर वही करेंगे। बनाइए, एक एक करके आइए जी, लाइन। उसके बाद में चलिए एक एक करके आइए और बनाइए। चलो बेटा, हाँ क्या बना? मिक्सचर। वेरी गुड। ऐसे ढंग से बोलते जाना है। चलो आगे जाओ, जल्दी जल्दी आइए। चलो हो गई, इसमें रेडी रहना। वेरी गुड। क्या बना? वेंचर। वेरी गुड। चलो घूमिए। हाँ ये आप जी। लेक्चर। क्या बना? लेक्चर। अब कंप्लीट हुआ। अब ये सब पढ़ के बताएंगे आप एक तरफ से, ठीक लिया? आप सबको पढ़ के समझाइए। सिग्नेचर, मिक्सचर, मिक्सचर, टेक्सचर, गेस्चर, टेक्सचर, हाँ, फ्यूचर, फ्यूचर, नेचर, कैप्चर, कैप्चर,